ला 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 ला, क्या आइटम है रे बाप। आयो रे माँ। कहाँ गिरा दिया तूने? पापा किधर चले गए आप? राम खोर, तुझे बताता हूँ, रुक मैं आ रहा हूँ। पापा आपसे नहीं होगा, खेत में काम नहीं करता हूँ, रुको। ये ले पापा, वो तो भाग गया, अब क्या करे। मैं साले एक ढंग से काम नहीं करता है, तुझे पता नहीं पड़ता है। पापा मेरे पास गुड आइडिया है, एक बार आपको लगा देता हूँ, चलो आगे आओ। अब चलो चलो, ये मजाल तेरी, रुक अब तुझको मैं बताता हूँ। ये ले साले गधे। पापा बेल तो भाग गया, मिलकर काम करते हैं। अबे ये क्या हो गया? पापा खड़े हो जाओ, क्या हो गया? हरामी साले, रुक तुझे बताता हूँ मैं। तो दोस्तों को बोल, अगला पार्ट देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।